ये वॉक्सवैगन की विंडो और गाड़ी के अंदर स्टार्टिंग ट्रबल बहुत है, बहुत जो है तो राउंड ले रही गाड़ी। ये देखिए 4-5 बार जो है तो सेल्फ मारकर एक बार में जो है तो फिर स्टार्ट होती है। तो हमने इसको डायग्नोस किया, स्कैनिंग की, तो इसके अंदर कैम शॉक सेंसर का फॉल्ट कोड आ रहा है। तो हमने इसकी जो है तो टाइमिंग वगैरह चेक करेंगे इसकी टाइमिंग वगैरह रॉन्ग है, क्योंकि ये भी देता है कोड फॉल्ट कोड कैम शॉक सेंसर का। तो हमने इसकी टाइमिंग चेक की तो एक दांत जो है तो टाइमिंग इसकी रॉन्ग निकली। ये देखिए नीचे की भी क्रैंक की एक दांत जो है तो रॉन्ग है, और इसका बेल्ट भी जो है तो हम रिप्लेस करेंगे और टाइमिंग जो है तो पूरी सही तरीके से मिलाएंगे, और उसके बाद जो है तो तकरीबन हमारा जो है तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये देखिए पूरी टाइमिंग वगैरह सब मिला ली हमने। तो इस गाड़ी का जो है तो बड़ा गड्ढा कूदने के बाद जो है तो टाइमिंग जंप हो गई थी, बहुत जोर से कूदाया था कस्टमर ने। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें।